ओ भाई गाइस, अज्जू भाई ने तो रोस्टिंग के मामले में कैरी को भी फेल कर दिया। मुझे तो भाई ऐसा लग रहा है कि अज्जू भाई गेमिंग को छोड़कर रोस्टर बनना चाहते हैं, इसीलिए तो अज्जू भाई ने एक ही बारी में सारे छपरी यूट्यूबर को रोस्ट कर दिया। आप लोग खुद देख लो और भाई लोग सब्सक्राइब कर दो। हाँ, आपके बाकी जो गेमर है छपरी गेमर की तरह मैंने सेटअप नहीं किया है कि कहीं पे भी मतलब एलईडी स्ट्रिप लगा दी और लाइटिंग बहुत ज्यादा वो ना, फिर गेमिंग रूम कम, मेरे को ना चांदनी बार ज्यादा लगता है।